हेलो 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 अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सफ़ियान जुल्फ़कार। आप देख रहे हैं टेक ग्रेंटोर। मैं आपको आपके अपने चैनल टेक ग्रेंटोर में वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, अगर आप अभी तक ये सोच रहे थे आपकी अपनी वीडियो बनाने के लिए बेस्ट माइक कौन सा है, या फिर अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप अगर ने व्लॉगिंग स्टार्ट करनी है और व्लॉगिंग के लिए बेस्ट माइक कौन सा है, तो आपने बिल्कुल सही क्लिक किया है। यही वीडियो है जो आपकी हेल्प करेगी। फ्रेंड्स, मैं आज आपको हॉनेस्ट रिव्यू देने वाला हूँ। वो माइक है बोया MM1, बोया MM1। चलिए हम इसका हॉनेस्ट रिव्यू स्टार्ट करते हैं। जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। जी, हमारे पास बोया का माइक है। हम इसकी ओपनिंग करते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ से ओपन कर लिया हमने। अच्छा भाई, ओपन। अच्छा जी, ये ओपन किया और ये बाद में खाते हैं। सबसे पहले आपको दिखाएं जो सारे इंस्ट्रक्शंस वगैरह हैं। ये दो स्टिकर हैं बोया के। ये बोया का MM1 है माइक। बोया का MM1 माइक है ये, और लिखा हुआ बोया MM1। अच्छा, ये बारकोड है। ये सिर्फ एक दफ़ा स्कैन होता है। एक ये यहाँ पे है और एक माइक के ऊपर होता है, और उसके बाद दोबारा स्कैन नहीं होता। उसका जो ये है, क्योंकि बार बार स्कैन होगा तो कॉपीराइट आ सकता है। कॉपीराइट मीन कि कोई और भी इसकी कॉपी कर सकता है। ये सिर्फ एक दफ़ा स्कैन होगा, और स्कैन होने के बाद ये नीचे जो कोड लिखा हुआ है ना, ये आपको शो हो जाएगा। ये शो होगा मीन कि ये ओरिजिनल है। अगर ये स्कैन नहीं होता तो इसका मतलब कि ये जो बोया का माइक है MM1, ये ओरिजिनल नहीं है, ये फेक है। अच्छा जी, उसके बाद ये दो स्टिकर हैं ये बोया के, और साथ में जो इंस्ट्रक्शन बुक है ये वाली, यहाँ पर सारा कुछ लिखा हुआ है। ठीक है, और ये इसके जी ये भी कुछ है। ठीक है, इन्फॉर्मेशन, कस्टमर इन्फॉर्मेशन। ठीक है, उसके बाद हम बताते हैं इसकी तरफ। तो ये रोशनी करते हैं जी। अच्छा, अब यहाँ पे हमारे पास ये माइक आ गया। इसको बाद में निकालते हैं। पहले ये देखते हैं ये क्या है। यहाँ पे तो ये रोशनी ज़रूरी है जी। अच्छा, ये हुक है। इसको यहाँ के अंदर लटका के फिर लगाते हैं। बाद में बताता हूँ सारा कुछ। ये जो है तार है कैमरे के लिए। इसके अंदर दो हैं। ये ब्लैक वाले आप देख सकते हैं, दो हैं। ये कैमरे के लिए है, और साथ में रिंग्स है। ये रिंग्स की बात कर रहा हूँ मैं, ये रिंग्स की। ठीक है, और ये साथ में इसका कवर आ गया, और उसके साथ में ये आ गया। ये देखें नहीं, मेन चीज़ ये है। ये 3, ठीक है, और ये दो हैं। ये जो 3 वाला है ना, ये लगेगा मोबाइल के अंदर, और ये दो वाला है ये लगेगा कैमरे के लिए ये। ठीक है, और उसके बाद ये हम निकालते अपना माइक। माइक आ गया बोया का। थोड़ी रोशनी ज़रूरी है अब यहाँ पे। अच्छा, ये हमारे पास माइक है। ये बाहर भी निकल जाता है, इस तरह बाहर निकाल लो। ठीक है, और इसके ऊपर बारकोड भी होगा, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये बारकोड है। ठीक है, ये भी एक दफ़ा स्कैन होता है, और दोनों का नंबर एक ही होता है। दोनों का नंबर, इस बारकोड का और इस बारकोड का ये वाला नंबर होता है। जब आप स्कैन करेंगे, ठीक है, स्कैन करेंगे तो ये नीचे वाला कोड आ जाएगा ऊपर। ये एक दफ़ा मैंने स्कैन कर लिया, ये वाला अभी तक स्कैन नहीं किया हुआ। इसको स्कैन करूँगा तो ये नंबर आ जाएगा। यहाँ से पता चलता है ओरिजिनल है या फेक है। ठीक है, यहाँ पे लगा देते हैं इसके अंदर। अब अच्छे तरीके से लगा दें। ये लग गया जी। और अब इसके बाद इसका टेस्ट कर लें। पहले इसको लगा लें, मोबाइल के साथ लगाने लगा हूँ मैं। ठीक है, ये 3 साइड्स इसके अंदर हमने लगा दी, लग गई। दूसरी साइड से मोबाइल को लगा देता हूँ। सिंपली मोबाइल को लगाना है और टेस्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अब मैं आपको इस माइक की क्वालिटी चेक करवाता जाऊँ। बोया MM1 के माइक की क्वालिटी, जैसे कि आपको मेरे सुन रहे हैं, मेरी आवाज़ आपको बिल्कुल क्लियर आ रही है। और जैसे कि मैं इसको रोटेट करूँगा, बैक साइड पर इसकी बोलूँगा, इसकी बैक साइड पे बोल रहा हूँ मैं। ये बैक साइड से मैं बोल रहा हूँ, तो आपको आवाज़ नहीं आ रही होगी। ठीक है, और ये मैं फ्रंट से बोल रहा हूँ, तो आपको आवाज़ बिल्कुल क्लियर आ रही होगी। और वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और साथ में जो है, अच्छा, इसकी और डिटेल ये है कि इसको जब आपने दोबारा इसकी रिकॉर्डिंग सुननी है, तो आपने इसके जो मोबाइल के साथ लगाया होगा प्लग, उसको आपने निकाल देना है, अनप्लग कर देना है। और अगर वो प्लग इन रहेगा तो आपको अपनी वॉइस नहीं आएगी। आप परेशान हो गए, यार मुझे क्यों आवाज़ नहीं आ रही अपनी वीडियो में से या अपनी रिकॉर्डिंग में से। अच्छा, इसकी थोड़ी सी डिटेल हो रहा है, वो भी आपको बताता जाऊँ। अच्छा फ्रेंड्स, मैं आपको एक और चीज़ बताता जाऊँ। इसमें जो 3 लगे हुए हैं ना, ये 3 डॉट्स हैं, ये 3 जो लाइंस लगी हुई हैं। ठीक है, ये 3 रिंग्स वाला आपने लगाना है मोबाइल में, और जहाँ पे 2 रिंग्स हैं ये आपने कहाँ पे लगाना है, इस माइक के अंदर लगाना है, यहाँ पे। ठीक है जी, और अगर ये उल्टा कर देंगे तो माइक का जो है ना कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपका मोबाइल ही यूज़ होगा।
फ्रेंड्स ये माइक आपको 3500 यानी कि 3500 4000 के दरमियान आपको मिल जाएगा। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, इसने इतनी क्वालिटी अच्छी है कि मेरा दिल खुश कर दिया है। ये बोया का MM1 माइक है। अगर आप इस तरह की मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, इतनी मेहनत की है, बड़ी मुश्किल से लेके आए हूँ और साथ में भाई को सपोर्ट